Happy morning, students. Today is our grammar lecture. In previous video, I explained you chapter number 11, the simple present past continuous. Today is our third part. On that day, I explained you singular pronoun. Today, I explain about plural pronoun. You see here on the blackboard, plural nouns and pronouns, you, we, they, or I. In singular, I explain you he, she, it. In singular pronoun, I explain he, she, it. He is used about boy. She is about girl or woman. It is used about things and animals. But today is a plural pronoun. So there are you, we, they. You, we, they, or I. We use the base form of the verb. Example, we like cartoon. You see here, we is here. I use we. We like cartoon. We means, we are talking not about ourselves. अपने बात नहीं कर रहे हैं. We means all. पूरे सब बस we means all. सबके लिए मैं बात कर रही हूँ. We like cartoon. हमें कार्टून पसंद है. तो like. They walk to garden. वो गार्डन में वॉक करके जाते हैं. They walk to the garden. गार्डन में वॉक करके जाते हैं. तो walk is walk. You write neatly. आप अच्छे से लिखो. You write neatly means आप अच्छे से लिखो. तो write. Verb. I play cricket. मैं क्रिकेट खेलता हूँ. Play. Again I bring plural noun and pronoun. You, we, they, or I. We use the base form of the verb. Example, we like cartoon. They walk to garden. You write neatly. I play cricket. Now next, the present continuous tense to talk about things happening. Present क्या बात करता है? जो things happening होने हो रही है. At the time of speaking, जब हम बोल रहे हैं, तब हो रहा है. The action continues happens. The action continues to happen. We form this tense with am, is, are, and the ing form of verb. These are helping verb. Am, is, are, and the ing form of verb. Form of verb, जैसे कि reading, watching, talking, telling, speaking, laughing, crying. तो इस दे वर्ड्स आर लास्ट इज ing. इफ आई एम टेलिंग स्पीकिंग तो स्पीकिंग अगर मैं स्पीक एंड स्पीकिंग तो स्पीक को स्पीकिंग करना हो तो व्हाट वी यूज ing. लाफ लाफिंग. टॉक टॉकिंग. स्माइल स्माइलिंग. लाफ लाफिंग. क्राई क्राइंग. तो वी आर यूजिंग ing. You are use ing. I am laughing. I am crying. They are walking. They are talking. तो क्या है उसमें ing. If you are talking about one person, walk. You see here in an example given. I am reading an interesting book. I am reading an interesting book. And reading is you see here. Number two. The baby is crying. The baby is crying. Baby रो रही है. Is crying. We are playing hockey. We are playing hockey. तो क्या आएगा? Are playing. Number four. My sister is watching a film. मेरी बहन फिल्म को वॉच कर रही है. तो इज वॉचिंग. रिपीटिंग अगेन, द प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस टू टॉक अबाउट थिंग्स हैपनिंग एट द टाइम ऑफ स्पीकिंग. जब हम बात कर रहे हैं और हो रहा है. द एक्शन कंटिन्यू टू हैपन. एक्शन को कंटिन्यू करता है. वी फॉर्म दिस टेंस विथ एम इज आर एंड द
My sister is watching a film. Okay? Now next topic I am explaining you about difference between the simple and present continuous. Simple and present continuous. You see here, I written the blackboard. We use simple present continuous to talk about temporary. हम टेम्पररी बात करते हैं तब का क्या यूज करते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूस एक्शन दैट आर हैपनिंग नाउ जो अभी होने वाला है व्हाट वी कॉल टेम्पररी एक्शन नाउ एंड एक्शन दैट आर प्लानेड फॉर द फ्यूचर जो हम एक्शन फ्यूचर के बनाते हैं हमको शादी में जाना है हमको वहां जाना है प्लान करते हैं उसके पहले अगर हमको शादी में जाना होता है तो हम तैयारी करते हैं पहले से इस डेट को हमको जाना है अगर आपको शादी के लिए आउटर स्टेशन जाना है तो टिकट बनवानी है पैक सब सामान खरीदना है तो फ्यूचर के बारे में सोचते हैं क्या सोचते हैं फ्यूचर के बारे में सो वी नाउ एन एक्शन दैट आर प्लानड फॉर द फ्यूचर वी यूज सिंपल प्रेजेंट टेंस तब हम क्या करते हैं सिंपल प्रेजेंट टॉक अबाउट हैबिटल एंड एक्शन एंड परमानेंट सॉल्यूशन जैसे कि परमानेंट में जैसे आपका घर है एड्रेस आपकी क्या है परमानेंट आप वहीं पे रहते हो स्कूल है परमानेंट एड्रेस है जहाँ पर आपका स्कूल है दैट वी कॉल परमानेंट परमानेंट देन सपोज आई गिव एग्जांपल आई ब्रश माय टीथ एवरी नाइट मैं रात को रोज ब्रश करता हूँ या करती हूँ गर्ल भी हो बॉय भी सकता है तो एक्शन इज रेगुलरली रोज रात को एवरी नाइट एक्शन क्या है रेगुलरली एवरी नाइट ये क्या हुआ सिंपल प्रेजेंट टेंस ये क्या हुआ सिंपल प्रेजेंट टेंस मैं रात को रोज ब्रश करता हूँ रात को मैं रोज ब्रश करता हूँ तो क्या हुआ ये सिंपल प्रेजेंट टेंस व्हाट इज दिस सिंपल प्रेजेंट टेंस सपोज नेक्स्ट एग्जाम्पल आई एम ब्रशिंग माई टीथ नाउ मैं अभी ब्रश कर रहा हूँ या कर रही हूँ आई एम ब्रशिंग माई टीथ नाउ मैं ब्रश अभी कर रहा हूँ या कर लू दिस एक्शन क्या है हैपनिंग नाउ अभी अभी को क्या बोलेंगे अब जो हो रहा है इस समय पे हैपनिंग नाउ तो ये क्या हुआ प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस फर्स्ट आई टोल्ड यू आई ब्रश माई टीथ एवरी नाइट एक्शन क्या है इसमें रेगुलरली रोजाना मैं रात को ब्रश करता हूँ तो उसको क्या बोलेंगे सिंपल प्रेजेंट टेंस आई एम ब्रशिंग माई टीथ नाउ मैं अभी ब्रश कर रहा हूँ तो एक्शन क्या है हैपनिंग नाउ जो अभी मैं करूंगा तो क्या हुआ प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस नंबर थर्ड टीना लिव इन मुंबई टीना मुंबई में रहती है शी लिव नियर द बीच वो मुंबई रहती है उसका बीच के बाजू में घर है दैट वी कॉल परमानेंट सिचुएशन उसका प्रॉपर वहां रहती है और उसका घर बीच के बाजू में है तो व्हाट वी कॉल दिस सिंपल प्रेजेंट टेंस सपोज शी इज स्टेइंग में हमारे साथ रहने वाले हैं विथ अस इन जुलाई एंड अगस्त जुलाई और अगस्त के मंथ में हमारे साथ वो रहने वाले हैं तो क्या हुआ ये एक्शन हुआ फ्यूचर का जो आने वाला है क्या है जो फ्यूचर आने वाला है जैसे कि आप पास्ट में यू स्टार्टिंग इन थर्ड एट प्रेजेंट यू आर इन फोर्थ इन फ्यूचर यू गो इन फिफ्थ ग्रेड ओके तो व्हाट शी इज रिटेलिंग आई शी इज स्टेइंग विद अस इन जुलाई एंड अगस्त वो हमारे साथ रहने को आएंगे जुलाई और अगस्त में तो किसकी बात हो रही है फ्यूचर की आए नहीं है आएंगे तो दैट इज कॉल्ड फ्यूचर टेंस क्या बोलेंगे इसको फ्यूचर ये क्या हुआ प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस नाउ रिपीटिंग अगेन द सेम इज वी यूज द प्रेजेंट कंटिन्यूस टू टॉक अबाउट टेंपरेरी एक्शन दैट आर हैपनिंग नाउ जो अभी हो रहा है एंड एक्शन दैट आर प्लानिंग फॉर फ्यूचर जो फ्यूचर के बारे में हम सोचते हैं वी यूज सिंपल प्रेजेंट टेंस टॉक अबाउट हैबिटेड एक्शन एंड परमानेंट सिचुएशन Example, I brush my teeth every night. That is, action is regularly at night. Simple present tense. I brushing my teeth now. मैं ब्रश कर रहा हूँ. That action is happening now. जो अभी हो रहा है. That is called present continuous tense. Tina living Mumbai. She
बीच के बाजू में उसका घर है, दैट इज परमानेंट सॉल्यूशन का पक्का वहां पे घर है। शी इज स्टेइंग विद अस जुलाई एंड अगस्त, वो हमारे साथ जुलाई अगस्त में रहने वाले हैं। दे आर टॉकिंग अबाउट फ्यूचर दैट वी कॉल दैट इज आवर प्रेजेंट कंटीन्यूअस टेंस। नाउ आई होप यू अंडरस्टैंड दिस होल चैप्टर्स, मुझे इतना है कि आप लोग समझ गए। देन ऑल्सो स्टूडेंट्स, इफ यू हैव एनी डाउट अबाउट दिस रिगार्डिंग दिस चैप्टर का नेम इज सिंपल प्रेजेंट कंटीन्यूअस टेंसेस। यू मैंने समझाया था इन फर्स्ट वीडियो, आई एक्सप्लेन टेंसेस, सेकंड आल्सो आई एक्सप्लेन यू प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर, एंड लास्ट आल्सो आई हैव रिटन इन द ब्लैक बोर्ड डिफरेंस बिटवीन सिंपल एंड प्रेजेंट कंटीन्यूअस, उसके बारे में डिफरेंट मैंने आपको बताया है। आई होप यू अंडरस्टैंड दिस चैप्टर थोरोली। देन ऑल्सो इफ यू एनी डाउट रिगार्डिंग दिस चैप्टर यू मे आस्क इन ऑनलाइन सेशन। नाउ आई होप यू हैव कम टू स्कूल इन सून इन फ्यू डेज, थोड़े दिन में आप स्कूल में आने वाले हो। देन ऑल्सो यू आस्क आई एक्सप्लेन यू दिस चैप्टर अगेन ऑन द ब्लैक बोर्ड बिहाफ ऑफ यू। जब आप क्लास में वापस आएंगे तो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। इफ यू हैव एनी डाउट रिगार्डिंग चैप्टर यू मे आस्क एन ऑनलाइन सेशन और मे बी वैन यू कम द स्कूल। Thank you and have a nice day.